नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल कृषि जुगाड़ पर। किसान साथियों, अगर आपका स्टार्टर भी कुछ इस तरह की आवाजें करता हो तो इस आवाज को आप कैसे बंद करें, यह जानकारी के लिए आप वीडियो पूरा देखिए। यह आवाज किसानों को बहुत इरिटेट करती है। इस आवाज को बंद करने के लिए एक सिंपल सी टेक्निक है, बहुत ही आसान है, कुछ नहीं करना है, ना ही कुछ खर्च होगा आपका। आपको सिर्फ 2 मिनट का काम करना है। इसके लिए पहले आप मोटर को बंद कर दीजिए। मोटर बंद किया, फिर इसकी सप्लाई बंद करना है। सप्लाई बंद करने के बाद आपको इसका जो झूला है, इसका ये जो झूला है, इसको बाहर निकालना है। झूला बाहर निकालने के बाद इसकी जो मैग्नेट, जो कॉइल में जहां पर टच होते हैं, मैग्नेट बनाता है कॉइल आने पर, ये जो तीनों पॉइंट है, इसमें यहाँ पे आपको सिर्फ थोड़ा सा ग्रीस लगा देना है। ग्रीस तीनों जगह पे थोड़ा थोड़ा, और जहां पर ये टिकता है, जहां ये कॉइल लगी रहती है अपनी, यहाँ पे इन तीनों जगह पर भी ग्रीस लगा देना है, और इन पे तीनों में लगा देना है। बस इतना ही काम करना है, और वापस इसको यहाँ फिट वापस कर देना है। और अब देखिएगा आप, ये बहुत ही कम आवाज स्टार्टर की हो जाएगी। देखना आप, ये सुनिए आप, बिल्कुल आवाज नहीं है। आपको बंद करके चालू करके ये देखिए, बिल्कुल नॉर्मल आवाज आएगी, ज्यादा आवाज नहीं आएगी। तो इस तरह से आप अपने स्टार्टर की आवाज बंद कर सकते हैं। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और भी अच्छे इसी तरह के जुगाड़, खेती से संबंधित और भी अच्छी बातें आपको हम इस वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे। धन्यवाद।